यहाँ पास जगह सही है, यहीं पास लगा देते हैं। अरे भैया यार, भैंसे धोना था तो थोड़ा आगे धो लेते। वहाँ पास जाल लगावल है, थोड़ा सा आपका भैंसे भागेगा तो हमारे जलिया फाड़ देगा। अरे अरे तुम लोग निकलो निकलो, वहाँ पास जाल लगावल, अगर फट गया ना तो समझ लेना तुम लोग फिर। अरे यार तोर में तो खूब फसल है, कहाँ पे जलिया लगाया था? हम इधर लगा दे का। आधा घंटा हो गया, देखते हैं जलिया उठा के फंसा है कि ना। हाँ रे, 4-5 को फंस गया रे। अरे वहाँ पास जाल लगा ले भैया। हाँ थोड़ा सा आगे बढ़ के लगा लीजिए ना। अरे साहब का मछलिया वहीं पास है, आगे बढ़ के थोड़ा सा लगा लीजिए।